الصلاة على النبي والسلام على الرسول والأنبياء المرسلين كلهم مكرمون. Blessings be upon Nabi, peace be upon the messenger and the prophets who were sent, all of them were honored. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayyub, Shu'ib, Musa, Harun, Dhul Kifli. نجم داود علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، زکریا علیہ السلام اور یحییٰ علیہ السلام کا قصہ لیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الحمد للہ تعالی نحمده ونستعینه به ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں. ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے. جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں، اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہیں، اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر، ان کے اہل و عیال پر اور ان کے صحابہ پر. جو بھی حق میں آپ تک پہنچاؤں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور اگر مجھ سے کوئی غلطی یا کوتاہی ہو جائے تو میری طرف سے اور شیطان کی طرف سے. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا، وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. داؤد علیہ السلام کے واقعے کی شروعات تالوت اور جالوت کے حصے میں ہوتی ہے. داؤد علیہ السلام کا ذکر پہلی بار اسی حصے میں ہوتا ہے. تالوت اور جالوت کا قصہ پڑھتے ہیں. بنی اسرائیل نے اپنے نبی کو ایک نبی کو کہا کہ ان کے لیے ایک بادشاہ مقرر کرے تاکہ ہم جہاد کر سکیں. جیسا کہ ہم نے یوشع بن نون علیہ السلام کے قصے میں پڑھا کہ بنی اسرائیل کی کئی جنگوں میں ہار ہوئی اور ان کا زوال شروع ہوا. اب انہیں ایک لیڈر یا بادشاہ کی ضرورت محسوس ہوئی، تو انہوں نے اپنے نبی، جن کا نام روایتوں میں ہمیں سموئیل علیہ السلام یا شموئیل علیہ السلام ملتا ہے، ان سے بنی اسرائیل نے کہا کہ بنی اسرائیل کے لیے ایک بادشاہ مقرر کرے تاکہ بنی اسرائیل اس بادشاہ کے انڈر اللہ کی راہ میں جہاد کرے. تو سموئیل علیہ السلام نے کہا، اگر تم پر جنگ کرنا فرض کیا جائے تو کہیں تم مکر نہ جاؤ. تو بنی اسرائیل نے جواب دیا کہ وہ جنگ کرنے سے نہیں مکریں گے، کیونکہ انہیں ان کے گھروں سے نکالا گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے تالوت کو ان کا بادشاہ مقرر کیا. تب بنی اسرائیل نے اعتراض کیا کہ تالوت کو کیوں بادشاہ مقرر کیا، جبکہ اس کے پاس مال و دولت، سٹیٹس کچھ بھی نہیں ہے. ہم لوگ زیادہ حقدار ہیں، یعنی بنی اسرائیل نے کہا کہ ہم لوگ زیادہ حقدار ہیں بادشاہت کے. تو نبی نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تالوت کو چنا ہے تم پر، کیونکہ وہ جسم اور علم کے اعتبار سے تم سے بہتر ہے. یعنی تالوت کے پاس طاقت بھی ہے اور علم بھی ہے،
एक सिपे सलार यानी लीडर और बादशाह को इल्म की और ताकत की जरूरत होती है और अल्लाह जिसे चाहते हैं बादशाह अता करते हैं। अल्लाह ज्यादा जानने वाले हैं और वसत वाले हैं। तो नबी ने कहा कि तुम्हारे लिए तालूत को बादशाह मानने के लिए एक निशानी होगी, तुमने जो ताबूत खो दिया था, ताबूत जो बॉक्स था वो खो दिया था उन लोगों ने, वो लौटा दिया जाएगा। तो फरिश्ते खुद ताबूत लाए और तब बनी इसराइल ने तालूत को अपना बादशाह मान लिया। ताबूत यानी बॉक्स या संदूक जिसमें क्या था, अलग अलग ओपिनियन है इसके बारे में, अलग अलग ओपिनियन है। कुछ का कहना है कि उसमें सोने की थाल जैसा कुछ था, कुछ का कहना है उसमें सुकून वाली हवा थी, और कुछ का कहना है कि उसमें तौरात की तख्तियां थी, कुछ का कहना है कि उसमें थोड़ा सा मन था जो कि बनी इसराइल को मैदान-ए-तीह में बतौर रिस्क दिया जाता था। तो ये अलग अलग हमें मिलता है कि क्या क्या था ताबूत में। कुछ का कहना है कि सोने की थाल थी, और कुछ का कहना है कि सुकून वाली हवा थी, या फिर तो तौरात की तख्तियां थी, या थोड़ा सा मन था जो कि बनी इसराइल को मैदान-ए-तीह में बतौर रिस्क दिया जाता है। लेकिन ये सब रिवायतें हैं। जो भी था उस ताबूत में उससे बनी इसराइल को सुकून मिलता था, इसलिए उसे कुरान में ताबूत सकीना भी कहा जाता है। कुरान में सिर्फ इतना मेंशन्ड है कि उसमें आल मूसा और आल हारून की कुछ चीजें थी, यानी मूसा अलैहिस्सलाम की फैमिली और हारून अलैहिस्सलाम की फैमिली की कुछ चीजें थी। अब तालूत अपनी फौज के साथ यानी बनी इसराइल के साथ जंग पर निकले और कहा कि तुम लोग एक नहर से आजमाए जाने वाले हो, यानी एक नहर रास्ते में आएगी, उससे पानी नहीं पीना। अगर तुम बहुत प्यासे हो तो चुल्लू भर पानी, यानी हाथ में जितना आ सकता है उतना पानी पियो, उससे ज्यादा नहीं। लेकिन बहुत से लोगों ने नाफरमानी की, खूब पानी पी लिया और थोड़े ही लोगों ने तालूत की बात मानी। तो तालूत ने नाफरमानों को अपने साथ जंग में शरीक नहीं होने दिया और जो थोड़े लोग थे उनको साथ लेकर जंग पे निकला। हदीस है हजरत बर्रा बिन आजिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि सहाबा अकराम जिक्र किया करते थे कि गज़वे बद्र में इतने सहाबा शरीक थे जितने के तालूत के साथ लोग थे, यानी तालूत के मुखलिस जो साथी थे उतने बद्र में सहाबा थे जिन्होंने उनके साथ दरिया पार की, और उनकी तादाद 300 अफराद से कुछ ज्यादा थी, यानी 300 से कुछ ज्यादा लोग थे जो तालूत के साथ थे। अब तालूत के साथी कहने लगे कि हम में तो इतनी ताकत नहीं है कि जालूत से लड़ सके, हम तो थोड़े ही लोग हैं। कुछ लोग उनमें से कहने लगे कि कई बार ऐसा हुआ है कि छोटी जमातें या छोटे ग्रुप ने बड़ी जमातों को शिकस्त दी है, हराया है अल्लाह की मदद और मर्जी से, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और जब ये लोग तालूत के साथ निकले तो उन्होंने दुआ की। ये दुआ है, रब्बना अफ्रिग अलैना सब्रा वसब्बित अक्दामना वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। ए हमारे रब, डाल दे हम पर सब्र और जमा दे हमारे कदमों को और मदद कर हमारी काफिर कौम पर। जालूत जो कि अमालिका के कौम का सरदार था, वो बड़ा लंबा और चौड़ा ताकतवर था। कहा जाता है कि उसने बड़ा आर्मर या ज़िराह पहनी थी। तब बनी इसराइल में दाऊद अलैहिस्सलाम मौजूद थे, वो एक नौजवान थे, यंग थे, बकरियों को चराते थे, चरवाहे थे। उन्होंने कहा कि वो जालूत से लड़ेंगे और आगे बढ़े और जालूत को एक गुलेल से, एक पत्थर से मारा और जालूत वहीं मर गया। बनी इसराइल की जीत हुई, दाऊद अलैहिस्सलाम को बहुत इज्जत मिली और उन्हें बादशाहत भी अता की गई और नबुवत भी अता की गई।
इस किस्से का जिक्र सूरह बकरा में आता है। सूरह बकरा आयत 246 टू 251 में इसका जिक्र आता है, तालूत और जालूत के वाकये का। क्या नहीं देखा तुमने सरदारों की तरफ बनी इसराइल में से मूसा अलैहिस्सलाम के बाद से, जब उन्होंने कहा अपने नबी से कि हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर करें ताकि हम जंग करें अल्लाह के रास्ते में। उसने कहा, नबी ने कहा, क्या उम्मीद है कि तुम, अगर तुम पर लिखा जाए गया जंग करना, कि तुम जंग ना करो। उन्होंने कहा, और क्या है हमारे लिए कि हम जंग ना करें उस अल्लाह की राह में, और तहकीक हम निकाले गए अपने घरों से और अपने बेटों से। फिर जब लिख दिया गया उन पर जंग करना तो वो मुंह मोड़ गए मगर थोड़े उनमें से, और अल्लाह ताला जानने वाला है जालिमों को। और कहा उनके लिए उनके नबी ने कि बेशक अल्लाह तहकीक मुकरर कर दिया है तुम्हारे लिए जालूत को एक बादशाह। उन्होंने कहा, कहां से हो सकता है उसके लिए ये बादशाह हम पर, और हालांकि हम ज्यादा हकदार हैं बादशाहत के उससे, और नहीं वो दिया गया माल में वसत। उसने कहा, बेशक अल्लाह ने चुन लिया है उसको तुम पर और बढ़ा दिया है उसको फराकी को इल्म में और जिस्म में, उसे ज्यादा दी वसत इल्म में और जिस्म में, और अल्लाह देता है अपनी बादशाह जिसे वो चाहता है, और अल्लाह वसत वाला है जानने वाला है। और कहा उनके लिए उनके नबी ने, बेशक हुकूमत की निशानी उसके बादशाहत की कि आ जाए तुम्हारे पास ताबूत, उसमें सामान तस्कीन है तुम्हारे रब की तरफ से, और बाकी यानी बची हुई चीजें हैं उसमें से जो छोड़ गए आले मूसा और आले हारून, उठाए हुए होंगे उसको फरिश्ते। बेशक इसमें अलबत्ता एक निशानी है तुम्हारे लिए अगर हो तुम ईमान लाने वाले। फिर जब तालूत जुदा हुआ लश्कर के साथ बाहर निकला, उसने कहा, बेशक अल्लाह आजमाने वाला है तुमको साथ एक नहर के, तो जो कोई पिएगा उससे तो नहीं है वो मुझसे, और जो कोई पिएगा उसको तो बेशक मुझ तो और जो कोई पिएगा उसको तो बेशक मुझसे है, मगर जो चुल्लू भरे, एक चुल्लू भरना अपने हाथ के साथ। तो उन्होंने पिया उससे मगर बहुत थोड़ा उनमें से। फिर जब उसने पार किया उसको, उसने और उन लोगों ने जो ईमान लाए उसके साथ, वो कहने लगे, कोई ताकत नहीं हमारे लिए आज साथ जालूत के और उसके लश्कर के। कहा उन लोगों ने जो यकीन रखते थे कि बेशक वो मुलाकात करने वाले हैं अल्लाह से, कितने ही थोड़े हैं गिरोह में से गालिब आए ज्यादा गिरोह पर अल्लाह के इज्न के साथ, और अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और जब वो निकले जालूत के लिए और उसके लश्कर के लिए, उन्होंने कहा, ऐ हमारे रब, डाल दे हम पर सब्र और जमा दे हमारे कदमों को, और मदद कर हमारी काफिर कौम के ऊपर। तो उन्होंने शिकस्त दी उनको साथ अल्लाह के इज्न से, और कत्ल किया दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को, और अता की उसको अल्लाह ने बादशाहत और हिकमत, और सिखाया उसको उसमें से जो उसने चाहा। और अगर ना होता हटाना अल्लाह का लोगों को उनमें से बाज को साथ बाज के, अलबत्ता बिगड़ जाती जमीन, और लेकिन अल्लाह ताला फजल वाले हैं जहां वालों पर। तो इस तरह दाऊद अलैहिस्सलाम को हिकमत और नबुव्वत बादशाहत अता की गई। दाऊद अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला की नियमतें, अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम को जबूर अता की और रसूल बनाया। तारीख जबूर में हम दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ पहाड़ और परिंदे भी तस्बीह करते थे, लोहा उनके हाथों में नरम होता था। दाऊद अलैहिस्सलाम लोहे की जिरह बनाते, जिरह यानी आर्मर जो जंग के लिए पहनते हैं। अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम को बादशाहत हिकमत और कुव्वते फैसला अता की, वो एक बहुत अच्छे बादशाह और जज भी थे। तफसीर तबरी में आता है कि कतादा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं,
अल्लाह ताला ने अपने लिए आपके लिए यानी दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए लोहा नरम कर दिया था, यानी आपको लोहे की चीजें बनाने के लिए आग या हथौड़े की जरूरत नहीं होती थी। ठंडे लोहे को हाथ से मोड़कर जो चाहते बना लेते। सबसे पहले आपने लोहे के हलके जोड़कर जिरह बनाई, यानी चेन्स के जैसे बनाया। इससे पहले बचाव के लिए लोहे के तख्ते इस्तेमाल होते थे। रिवायतों में है कि आप रोजाना एक जिरह बना लेते थे जो 6000 दिरहम की बिक जाती थी। हो सकता है कि दाऊद अलैहिस्सलाम के हाथ में ही लोहा नरम होता था, यानी वो जब लोहे को छूते थे तो मोल्ड कर सकते थे, या फिर उनको मेटलर्जी की टेक्निक आती थी, जैसे कि मेटल को किस टेम्परेचर पे कैसे हीट करके उसे कैसे मोल्ड करना है। सही बुखारी की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नबी दाऊद अलैहिस्सलाम भी अपने हाथ की कमाई खाते थे। देखिए, इतने बड़े बादशाह होने के बावजूद दाऊद अलैहिस्सलाम काम करके अपने पैसों से अपने जाती खर्च उठाते थे। दाऊद अलैहिस्सलाम का इबादत का तरीका सहीहैन में है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला को दाऊद अलैहिस्सलाम की नमाज तमाम नमाजों से ज्यादा प्यारी है और दाऊद अलैहिस्सलाम का रोजा सब रोजों से प्यारा है। आप आधी रात आराम करते, तिहाई रात क्याम करते यानी नमाज पढ़ते, और रात का छठा हिस्सा फिर सो जाते, और आप एक दिन का रोजा रखते और एक दिन ना रखते, यानी अल्टरनेट डे रखते थे रोजा, और जब दुश्मन से सामना होता तो भाग नहीं जाते, यानी बहादुरी से जिहाद करते। तो दाऊद अलैहिस्सलाम का रोजा और नमाज उनकी इबादत अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा पसंद थी, पसंद है। मसनद अहमद की हदीस है, उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह अन्हु की तिलावत की आवाज सुनी तो फरमाया, इसे दाऊद अलैहिस्सलाम की नगमगी यानी स्वीटनेस में हिस्सा मिला है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु अन्हु की तिलावत की आवाज सुनी तो फरमाया, इसे दाऊद अलैहिस्सलाम की नगमगी यानी स्वीटनेस में हिस्सा मिला है। उनकी वॉइस दाऊद अलैहिस्सलाम जैसी स्वीट थी। सही बुखारी की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दाऊद अलैहिस्सलाम पर तिलावत आसान कर दी गई थी। आप घोड़े पर काठी डालने का हुक्म देते थे और घोड़ा तैयार होने से पहले जबूर पढ़ लेते थे और आप सिर्फ अपने हाथ की कमाई खाते थे। दो लोगों का झगड़ा और दाऊद अलैहिस्सलाम का फैसला। एक दिन दाऊद अलैहिस्सलाम की इबादत की जगह पर दो लोग चढ़कर आ गए। उनमें से एक ने कहा कि हमारा फैसला कीजिए, तो उसने अपना मुकदमा केस बताया कि वो दूसरा शख्स उसका भाई है, उसके पास 99 यानी 99 बकरियां हैं और मेरे पास एक बकरी है, दुम्बी है, ये मुझसे मेरी बकरी मांग रहा है। तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये तो जुल्म है। इस कहानी के दो इंटरप्रिटेशन लिए गए हैं, कुरान और हदीस से तो साबित नहीं कि क्या सही है, लेकिन एक्सप्लेनेशन में मिलता है कि ये दो लोग इंसान थे, इनके बीच फैसला करने से पहले दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह से बख्शिश मांग रहे हैं कि अल्लाह मुझे गलत फैसला करने से बचा ले। गफरा का के मायने बचाना या ढांपना भी होता है। और एक ओपिनियन ये है कि ये दो लोग दो फरिश्ते थे, अल्लाह की तरफ से आजमाइश थी,
दाऊद अलैहिस्सलाम ने दूसरे की बात सुने बगैर फैसला कर दिया और उस गलत फैसले की वजह से बख्शिश मांगी। तो ये दोनों ओपिनियंस हो सकते हैं, अल्लाह वालम क्या सही है। ज्यादातर हमें ये दो ओपिनियंस मिलते हैं। सबक हमें इससे ये लेना है कि किसी पर जुल्म ना करें, पार्टनरशिप को अवॉइड करें, और अगर पार्टनरशिप करें तो भी अजीज के साथ करें। फैसला करने से पहले दोनों साइड की बात समझ सकें, समझें। और अगर गलती हो तो अल्लाह की तरफ रुजू करें। एक जज को बहुत चीजों का ध्यान रखना चाहिए, गुस्से, भूख या जब इमोशनल हो तो कभी फैसला ना करें। सही बुखारी की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काजियों को नसीहत करते हुए फरमाया, कोई काजी दो इफराद के दरमियान गुस्से की हालत में फैसला ना करे। कोई काजी दो इफराद यानी दो लोगों के दरमियान गुस्से की हालत में फैसला ना करे। अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम को सुलेमान अलैहिस्सलाम को बतौर तोहफा दिया, यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम अता किया एज अ गिफ्ट। सुलेमान अलैहिस्सलाम दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, उन्हें भी अल्लाह ताला ने हिकमत और कुव्वते फैसला अता किया। तफसीर में है कि एक दफा जब सुलेमान अलैहिस्सलाम दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ थे तो दाऊद अलैहिस्सलाम के पास एक मुकदमा पेश आया, यानी एक केस आया। एक आदमी था जिसका खेत था, उसके खेत में दूसरे आदमी की बकरियां चरने गई और खेत खराब हो गया। तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने बकरियों वाले को कहा कि तुम अपनी बकरियां खेत वाले को दे दो, क्योंकि तुम्हारी बकरियों ने उसका खेत बिगाड़ दिया। तब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने वाले दाऊद अलैहिस्सलाम से कहा कि हम ऐसा कर सकते हैं कि बकरियां खेत वाले के पास दे दें जब तक बकरियां वाला खेत को ठीक ना कर दे, यानी खेत को वो जब तक ठीक करेगा तो बकरियां उसके पास रहेंगी, खेत वाले के पास रहेंगी। खेत के ठीक होने तक बकरियां खेत वाले के पास रहेंगी और वो उनसे फायदा उठाएगा। फिर खेत के ठीक होने के बाद बकरियां वाला उसकी बकरियां ले सकता है। तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने यही फैसला सुनाया। सही बुखारी की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दाऊद अलैहिस्सलाम पर तिलावत आसान कर दी गई थी, आप घोड़े पर काठी डालने का हुक्म देते, काठी यानी सैडल बोलते हैं ना, वो डालने का हुक्म देते और घोड़ा तैयार होने से पहले जबूर पढ़ लेते थे और आप सिर्फ अपने हाथ की कमाई खाते थे। दाऊद अलैहिस्सलाम पर तिलावत आसान कर दी गई, आप घोड़े पर काठी डालने का हुक्म देते थे और घोड़ा तैयार होने से पहले जबूर पढ़ लेते थे और आप सिर्फ अपने हाथ की कमाई खाते थे। एक दिन दाऊद अलैहिस्सलाम की इबादत की जगह पर दो लोग चढ़कर आ गए, उनमें से एक ने कहा कि हमारा फैसला कीजिए, तो उसने अपना मुकदमा बताया। तो वो दूसरा उसने कहा कि दूसरा शख्स उसका भाई है, उसके पास 99 बकरियां हैं, 99 बकरियां हैं और मेरे पास एक बकरी है, ये मुझसे मेरी बकरी यानी बकरी मांग रहा है। तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा ये तो जुल्म है। इस कहानी के दो इंटरप्रिटेशन दिए गए हैं, आयत में तो इतना ही मेंशन्ड है लेकिन इसके इंटरप्रिटेशन ऐसे लिए गए हैं। पुराने हदीस से तो साबित नहीं है कि क्या सही है, लेकिन एक्सप्लेनेशन हमें यह मिलता है कि ये दो लोग इंसान थे तो इनके बीच फैसला करने से पहले दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह से बख्शिश मांग रहे हैं कि अल्लाह मुझे गलत फैसला करने से बचा ले। फर्स्ट इंटरप्रिटेशन है ये दो लोग इंसान थे,
इनके बीच फैसला करने से पहले दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह से बख्शिश मांग रहे हैं कि अल्लाह मुझे गलत फैसला करने से बचा ले। बख्शिश गफरा मगफिरत के मायने बचाना ढांपना भी होता है। ये दो और एक ओपिनियन, सेकेंड ओपिनियन ये है कि ये दो लोग फरिश्ते थे, अल्लाह की तरफ से आजमाइश थी दाऊद अलैहिस्सलाम पर। ये दो लोग फरिश्ते थे, अल्लाह की तरफ से आजमाइश थी दाऊद अलैहिस्सलाम पर। दाऊद अलैहिस्सलाम ने दूसरे की बात सुने बगैर फैसला कर दिया, यानी सिर्फ एक साइड का सुने और फैसला कर दिया, और उस गलत फैसले की वजह से बख्शिश मांगी। दाऊद अलैहिस्सलाम के पास खेती और बकरियों का मसला, तफसीर में है कि एक दफा जब सुलेमान अलैहिस्सलाम दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ थे तो दाऊद अलैहिस्सलाम के पास एक मुकदमा यानी केस आया। एक आदमी था जिसका खेत था, उसके खेत में दूसरे आदमी की बकरियां चरने गई और खेत खराब हो गया, खेत को उन्होंने खराब कर दिया। तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने बकरियों वाले को कहा कि तुम अपनी बकरियां खेत वाले को दे दो, क्योंकि तुम्हारी बकरियों ने उसका खेत बिगाड़ दिया, यानी सजा के तौर पर बकरियां उससे छीन ली गई और उसके पास खेत वाले के पास देने का हुक्म हुआ। तब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने वाले दाऊद अलैहिस्सलाम से कहा कि हम ऐसा कर सकते हैं कि बकरियां खेत वाले के पास दे दें जब तक बकरियां वाला खेत को ठीक न कर दे, यानी उसे उगाए तक बकरियां खेत वाले के पास रहेंगी, खेत को ठीक करे तक बकरियां खेत वाले के पास रहेंगी, खेत के ठीक होने तक बकरियां खेत वाले के पास रहेंगी और वो उनसे फायदा उठाएगा, फिर खेत के ठीक होने के बाद बकरियां वाले को उसकी बकरियां लौटा देगा। तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने यही फैसला सुनाया। और एक दाऊद अलैहिस्सलाम के पास दो औरतों और बच्चे का मसला, सहीहैन की हदीस में है, मफहूम पढ़ती हूँ। एक दफा दाऊद अलैहिस्सलाम के दरबार में दो औरतों का मुकदमा पेश आया। केस ये था कि दो औरतें अपने बच्चे के साथ जा रही थी कि एक भेड़िया आया और एक के बच्चे पर हमला किया और उसे ले गया। दोनों एक दूसरे पर इल्जाम लगा रही थी। जवान औरत ने कहा कि भेड़िया बड़ी औरत के बच्चे को ले गया, और बड़ी औरत ने कहा कि भेड़िया जवान औरत के बच्चे को ले गया। दोनों एक दूसरे पर इल्जाम लगा रही कि ये जो जिंदा बच्चा है वो मेरा है। तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने फैसला किया कि बच्चा बड़ी औरत को दे दिया जाए। तब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा हम एक काम करते हैं, एक छुरी लाएंगे, इस बच्चे के दो टुकड़े कर देते हैं और दोनों में तकसीम कर देते हैं। तब जवान औरत ने कहा अल्लाह तुम पर रहम करे, बड़ी को ही बच्चा दे दो, ये उसी का है। तो अब फैसला जवान औरत के हक में हुआ क्योंकि वो उसका ही बच्चा था, वो अपने बच्चे को मरता हुआ नहीं देख सकती थी। देखिए अल्लाह ताला ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को हिकमत और कुव्वत फैसले से कैसे नवाजा। तो हिकमत की क्या मायने होते हैं? हिकमत यानी विजडम, सही टाइम पर सही डिसीशन लेना। कुव्वत फैसला यानी बातों को समझकर फैसला करने की कुव्वत। दाऊद अलैहिस्सलाम की वफात का वक्त, मसनद अहमद की हदीस है, हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम बहुत गैरत वाले थे, आप जब बाहर तशरीफ ले जाते तो दरवाजा बंद करके जाते, आपकी गैर मौजूदगी में कोई शख्स आपके घर में दाखिल नहीं होता था। एक दिन आप बाहर तशरीफ ले गए और हसब ममूल लाइक ऑलवेज दरवाजा बंद कर गए। अचानक आपकी जौजे मोहतरमा यानी वाइफ ने देखा कि एक आदमी घर के दरमियान खड़ा है। उन्होंने घर के दूसरे लोगों से कहा ये मर्द कहां से दाखिल हो गया जबकि घर के दरवाजे बंद थे। अल्लाह की कसम हमें तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के सामने शर्मिंदा होना पड़ेगा। इतने में ही दाऊद अलैहिस्सलाम भी तशरीफ ले आए, देखा कि आदमी
घर के दरमियान खड़ा है। आपने उससे कहा, तू कौन है? उसने कहा, मैं वो हूँ जो बादशाहों से नहीं डरता और दरबानों से नहीं डुबता। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तब तो आप मौत के फरिश्ते हैं। मैं अल्लाह के हुक्म को खुशामदीद कहता हूँ। फिर आपकी रूह यानी दाऊद अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज कर ली गई और आपको गुस्ल दिया गया और कफन पहनाया गया। जब लोग गुस्ल और कफन से फारिग हुए तो धूप निकल आई। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने परिंदों से कहा, दाऊद अलैहिस्सलाम पर साया करो। परिंदों ने साया किया यहाँ तक कि जमीन पर अंधेरा छा गया। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने परिंदों से फरमाया, एक पर एक समेट लो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने परिंदों की कैफियत समझाने के लिए एक बाजू समेट कर इशारा फरमाया। ये मसनद अहमद की हदीस है। तो दाऊद अलैहिस्सलाम की वफात ऐसे हुई और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया परिंदों को कि आसमान कवर करें और साया बनाएं। जैसा कि हमने आदम अलैहिस्सलाम के हिस्से में पढ़ा था, कि आदम अलैहिस्सलाम ने दाऊद अलैहिस्सलाम को अपनी उम्र के 40 साल दे दिए और मौत के फरिश्ते से पूछा कि अभी 40 साल बाकी हैं, यानी वो उस बात को भूल गए थे। तो अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम की उम्र 100 साल कर दी, 60 साल में 60 ईयर्स में 40 ईयर्स बढ़ा दिए और आदम अलैहिस्सलाम की उम्र से भी 40 साल नहीं काटे, यानी आदम अलैहिस्सलाम की उम्र भी पूरे 1000 साल थी। ये मसनद अहमद की हदीस का मफहूम है। दाऊद अलैहिस्सलाम का जिक्र हमें कई आयतों में मिलता है। तर्जुमा पढ़ती हूँ, सूरह सबा आयत 10-13। और अलबत्ता तहकीक दिया हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को अपनी तरफ से फजल। ए पहाड़ों, रुजू करो उसके साथ, लौटो और परिंदों को, यही हमने हुक्म दिया। और हमने नरम किया उसके लिए लोहे को कि बनाओ कुशादा ज़िरहें और अंदाजे पर रखो हल्के में और अमल करो नेक। बेशक मैं साथ उसके जो तुम अमल करते हो देखने वाला हूँ। और सुलेमान अलैहिस्सलाम के वास्ते हवा को यानी मुसख़र किया, उसका चलना सुबह के वक्त 1 महीना की राह तक और शाम के वक्त उसका चलना 1 महीना तक। और बना दिया हमने पिघले हुए तांबे का चश्मा और जिन्हों को काम करते थे उसके आगे उसके रब के इज्जत से। सूरह साद आयत 17-26 में है, सब्र कीजिए उस पर जो वो कहते हैं और जिक्र कीजिए हमारे बंदे दाऊद अलैहिस्सलाम का, बेशक वो साहिब-ए-कुव्वत बहुत रुजू करने वाले थे। बेशक हमने मुसक्कर किया पहाड़ों को उसके साथ, वो तस्बीह करते थे शाम और सुबह को, और परिंदे सब के सब इकट्ठा होने वाले उसके लिए रुजू करने वाले। और मजबूत कर दी हमने उसकी सल्तनत और दी हमने उसको हिकमत और फैसला कुन किताब। और क्या आई तेरे पास खबर झगड़ने वालों की जब वो दीवार पर चढ़कर आए थे इबादत खाने में। जब वो दाखिल हुए दाऊद अलैहिस्सलाम पर तो वो घबरा गया। उन्होंने कहा, ना तुम डरो, दो झगड़ने वाले ज्यादती की हम में से बाज ने बाज पर, फैसला कर दे हमारा हमारे दरमियान हक के साथ और ना ज्यादती कर और मेहरमाई कर हमारे सीधे रास्ते की तरफ। बेशक ये मेरा भाई है, उसके लिए 99 दुम्बियां हैं बकरियां हैं और मेरे लिए एक ही दुम्बी है। तो उसने कहा, मुझे सौंप दे इसको, और उसने गलबा पा लिया मुझ पर कलाम में। उसने कहा, अलबत्ता तहकीक जुल्म किया तुझ पर तेरी दुम्बी के सवाल के साथ तरफ अपनी दुम्बियों के, और बेशक बहुत से शराकत दारों में से यानी पार्टनर्स में से अलबत्ता ज्यादती करने वाले हैं उनमें से बास बास पर, मगर वो जो ईमान लाए और उन्होंने अमल किए अच्छे, और कितने कम हैं वो। और समझ गए दाऊद अलैहिस्सलाम कि बेशक आजमाया था हमने उसको, बस उसने बख्शिश मांगी अपने रब से और गिर पड़ा
रुजू करते हुए और उसने रुजू कर लिया, पस बख्श दिया हमने उसके लिए इस बात को और बेशक उसके लिए हमारे यहाँ अलबत्ता तकर्रुब का मुकाम है, करीब मुकाम है और बेहतर अंजाम है। ए दाऊद अलैहिस्सलाम, बेशक बनाया हमने तुझको एक खलीफा जमीन में, फैसला करो लोगों के दरमियान हक के साथ और ना तुम पैरवी करो ख्वाहिश नफ्स की तो वो भटका देगी तुझको रास्ते से अल्लाह के, बेशक वो लोग जो भटकाते हैं अल्लाह के रास्ते से उनके लिए शदीद अजाब है बवजह उसके जो वो भूल गए यौमल हिसाब को। सूरह निसा आयत 163 में आता है, और बेशक हमने वही की आपकी तरफ जैसे कि वही की हमने नूह अलैहिस्सलाम की तरफ इसके बाद और नबियों की तरफ, और वही की हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ और इस्माइल अलैहिस्सलाम की तरफ और इसहाक अलैहिस्सलाम की तरफ और याकूब अलैहिस्सलाम की तरफ और औलाद याकूब की और ईसा अलैहिस्सलाम और अय्यूब अलैहिस्सलाम और यूनुस अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम की और भी हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को जबूर, दाऊद अलैहिस्सलाम को जबूर अता की गई। सूरह बनी इसराइल आयत 55 में आता है, और तेरा रब खूब जानता है उसको जो आसमानों में है और जमीन में है, और अलबत्ता तहकीक फजीलत दी हमने बाज नबियों को बाज पर और दी हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को ज़बूर। दाऊद अलैहिस्सलाम का किस्सा यहाँ पर खत्म होता है। जी ये दाऊद अलैहिस्सलाम का है। उनका मेन एरिया पैलेस्टीन जेरूसलम ही था। जी उलमा एकराम का कहना है कि 40 इयर्स उन्हें मिले थे। जी अगर मैंने वहां पे रॉन्ग कहा है कि नहीं मिले थे तो वो गलत है। उलमा एकराम का कहना है कि 40 इयर्स उन्हें मिले थे। आदम अलैहिस्सलाम को भी मिले थे और दाऊद अलैहिस्सलाम को भी मिले थे। दाऊद अलैहिस्सलाम के सिस्टम में किसी को डाउट है और कुछ? जंग का नाम तो नहीं है कुछ भी मेंशन, लेकिन अमालेका की कौम के खिलाफ था, जालूत के खिलाफ जंग थी। नहीं, जबूर को जबूर ही कहते हैं। कुरान में तो जबूर मेंशन्ड है। इंग्लिश नेम पूछ रहे हैं आप? चेक करना पड़ेगा इंग्लिश नेम उसका। साम्स शायद कहते हैं उसे, चेक कर लूं।
जबूर ही मेंशन है एक्चुअली इंग्लिश ट्रांसलेशंस में भी। नहीं, गॉस्पेल बाइबल को ही बोलते हैं। अब हम सुलेमान अलैहिस्सलाम का किस्सा शुरू करते हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम दाऊद अलैहिस्सलाम की के बेटे थे। दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद सुलेमान अलैहिस्सलाम को नबुवत मिली। सुलेमान अलैहिस्सलाम को दाऊद अलैहिस्सलाम की बादशाहत और इल्म विरासत में मिली। नबियों की विरासत मालो दौलत का सदका किया जाता है। मुस्नद अहमद की हदीस है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारी विरासत नहीं होती, हम जो कुछ छोड़ जाएं वो सदका है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारी विरासत नहीं होती, हम जो कुछ छोड़ जाएं वो सदका है। सुलेमान अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला ने बहुत सारी नेमतें अता की थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम को नबुवत और बादशाहत अता की गई। वो जानवरों की बोली समझते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिनों पर काबू था, जिन उनके ताबे थे, जिनों से वो काम लेते थे, जिन सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए महलात इमारतें बनाते थे, समंदर में गोता लगाकर यानी डाइव कर मोती ढूंढ लाते थे, कुछ सरकश जिन थे जिन्हें सुलेमान अलैहिस्सलाम बेड़ियों में जकड़ कर रखते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम को हवाओं पर भी काबू था। वो 1 महीने का सफर सुबह में और 1 महीने का सफर शाम में कर पाते थे हवाओं पर। सुलेमान अलैहिस्सलाम को हिकमत और कुव्वते फैसला भी अता किया गया। एक बार सुलेमान अलैहिस्सलाम को उम्दा घोड़े पेश किए गए। इसके पीछे टू इंटरप्रिटेशंस हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, बेशक मैंने तरजीह दी माल की मोहब्बत को अपने रब की वजह से, यानी मैंने माल को इसलिए पसंद किया क्योंकि मैं इस माल को अल्लाह की राह में लगाना चाहता हूँ, जिहाद वगैरह के लिए घोड़े यूज करना चाहता हूँ, इसलिए मैंने माल को पसंद किया। यहाँ तक कि घोड़ों की रेस शुरू हो गई और वो दूर चले गए और आंखों से ओझल हो गए। ये फर्स्ट इंटरप्रिटेशन है। दूसरा इंटरप्रिटेशन ये है कि, लेकिन कुरान और सुन्नत से तो साबित नहीं है, लेकिन इंटरप्रिटेशन है, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, बेशक मैंने तरजीह दी माल की मोहब्बत को अल्लाह की याद पर, यानी अल्लाह की याद पर मैंने माल को पसंद किया। कहा जाता है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम की असर की नमाज खजा हो गई घोड़ों के पीछे। वो घोड़ों के बहुत शौकीन थे, उनको एडमायर करते हुए उनकी असर की नमाज खजा हो गई जब तक के सूरज डूब गया। फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम ने घोड़ों को बुलाकर उनकी गर्दनों पे हाथ फेरा। हो सकता है कि ये प्यार से हाथ फेरा, हो सकता है कि जिहाद में लड़ने की वजह से घोड़ों को गर्दन पर चोट लगी इसलिए हाथ फेरा। वॉइस सबके लिए क्लियर नहीं है।
सुलेमान अलैहिस्सलाम ने घोड़ों को बुलाकर उनकी गर्दनों पर हाथ फेरा। हो सकता है कि ये प्यार से हाथ फेरा, हो सकता है कि जिहाद में लड़ने की वजह से घोड़ों को गर्दन पर चोट लगी इसलिए हाथ फेरा। सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने एक दफा आजमाया। एक जिस्म को उनके तख्त पर आजमाइश के तौर पर डाल दिया गया। इसकी क्या कैफियत थी हमें इसके डिटेल्स नहीं मिलते, लेकिन एक जिस्म को उनके तख्त पर डाल दिया गया, यानी कुछ रिवायतों में मिलता है कि आजमाइश के तौर पर किसी इनकेपेबल आदमी ने सुलेमान अलैहिस्सलाम के तख्त पर कब्जा कर लिया था। अल्लाह वालम के क्या सच है, लेकिन ऐसा रिवायतों में हमें मिलता है। जैसे ही सुलेमान अलैहिस्सलाम को पता चला कि ये एक आजमाइश थी, फौरन उन्होंने अल्लाह से बख्शिश मांगी। अल्लाह से उन्होंने बख्शिश मांगी कि इस फितने से मुझे बचा ले, मेरा गुनाह बख्श दे, गलत फैसले से बचा ले। फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, उन्हें ऐसी बादशाहत अता करें जो किसी को न मिली हो, और अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल कर ली। उन्हें ऐसी बादशाहत अता की जो किसी को न मिली थी। फिर वादिय नमल में सुलेमान अलैहिस्सलाम का चींटी की बोली समझ में आना और मुस्कुराना। एक दफा सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपनी फौज को जिहाद के लिए जमा किया। जिन्हों, इंसानों और परिंदों को एक डिसिप्लिन तरीके से इकट्ठा किया, अरेंज किया और जंग के लिए आगे बढ़े, और रास्ते में चींटियों की एक वादी से गुजरे। तब एक चींटी ने, एंट ने दूसरी चींटियों को वार्न किया कि अपने घरों में घुस जाओ, कहीं सुलेमान अलैहिस्सलाम की फौज तुम्हें कुचल न दे अनजाने में। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस चींटी की बात सुन ली और मुस्कुराए, फिर अल्लाह से दुआ की, नेमतों का शुक्र अदा किया कि वो जानवरों की बोली समझते थे। अल्लाह ने उनको ये नेमत दी इसलिए उसका शुक्र अदा किया, और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दुआ की। दुआ क्या है? रब्बी औज़िनी अन अशकुर निअमतक अल्लती अनअमत अलैया وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين। ऐ मेरे रब, मुझे तौफीक दे कि मैं तेरे एहसान का शुक्र अदा करता रहूं जो तूने मुझ पर और मेरे वालिदैन पर किया है, और ऐसा अमल करूं जो तुझे पसंद आए, और अपनी रहमत से तू मुझे अपने सालिह बंदों में दाखिल कर। हम भी अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए ये दुआ पढ़ सकते हैं हमेशा। अल्लाह ताला हमें शुक्र करने वाला बनाए और हमारे नियमतों को बढ़ाए। आवाज ब्रेक हो रही है, अगर दूसरों के लिए क्लियर है तो क्लियर डालिए, कोई अगर मैसेज करे तो। एक नहीं हो रही है ना, असर की नमाज है वो जी। अब मलिका ए सबा का हिस्सा पढ़ते हैं। जब सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी फौज की गिनती या अटेंडेंस ले रहे थे तो उन्होंने देखा कि उनका एक परिंदा मौजूद नहीं था, एब्सेंट है। परिंदा यानी हुदहुद था, हुदहुद एक शाही परिंदा था, एक बर्ड जिसके सर पर कंघी होती है। उसका काम यह था कि जब लश्कर निकलता तो पानी जमीन के नीचे कहाँ है उसकी इत्तला सुलेमान अलैहिस्सलाम को देता था, फिर जिन वहां खोदकर पानी निकालते थे। तो उन्होंने इस परिंदे को मौजूद नहीं पाया, यानी वो परिंदा मौजूद नहीं है, एब्सेंट है। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम को गुस्सा आया और उन्होंने कहा कि मैं हुदहुद को गायब पाता हूँ, अगर वो मेरे पास कोई जायज उजुर यानी कोई वैलिड रीजन पेश ना करे एब्सेंट होने के लिए
तो मैं उसे अजाब दूंगा, उसे जुबाह कर दूंगा, उसके पर नोच लूंगा। हुदहुद एक शाही परिंदा था, एक बर्ड जिसके सर पर कंखी होती है। उसका काम यह था कि जब लश्कर निकलता तो पानी जमीन के नीचे कहाँ है उसकी इत्तला सुलेमान अलैहिस्सलाम को देता, फिर जिन वहां पर खोदकर पानी निकालते। तो अब हुदहुद वापस आया और उसने कहा कि वो सबा इलाके की खबर लाया है। सबा उस कौम का नाम भी था और उस इलाके का भी नाम था। उनके किसी बुजुर्ग का नाम सबा था। ये बहुत दौलतमंद कौम थी, यमन के इलाके की थी। सबा यमन के इलाके की कौम थी और सुलेमान अलैहिस्सलाम कहाँ थे? फलस्तीन में थे। और सबा की एक मलिका थी, उसका तख्त बहुत बड़ा है। ये हुदहुद ने कहा कि सबा की एक मलिका है, उसका तख्त बहुत बड़ा है। कहा जाता है कि उसका तख्त यानी त्रोन सोने जवाहरात मोतियों का था और उसकी कौम सूरज की पूजा करती थी। कौम सबा सूरज की पूजा करती थी। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद के जरिए मलिका सबा को खत भेजा और क्या जवाब देते हैं देखो, ऐसे कहा। तो खत लेकर हुदहुद गया और मलिका ने खत पढ़ा। उस पर सुलेमान अलैहिस्सलाम का नाम था और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू किया था। खत में लिखा था कि सरकशी मत करो और फरमा बरदार बनकर मेरे पास लौटो, मुस्लिम बनकर मेरे पास लौटो। सुलेमान अलैहिस्सलाम एक बादशाह के तौर पर कह रहे हैं कि सरकशी मत करो और एक नबी की हैसियत से कह रहे हैं कि फरमा बरदार बन जाओ, मुसलमान बन जाओ। मलिका का नाम बिल्किस है, ये कई रवायतों में आता है। मलिका का नाम बिल्किस है, ये कई रिवायतों में हमें मिलता है। तो मलिका सबा ने अपने दरबारियों से मशवरा किया कि क्या किया जाए। तो दरबारियों ने कहा, हम लोग तो जोर वाले हैं, कुव्वत वाले हैं, जंग के लिए तैयार हैं, लेकिन फाइनल फैसला तुम्हारे हाथ में ही है। मलिका सबा ने कहा कि जंग करना सही नहीं है। वो जंग करना नहीं चाहती थी क्योंकि उसमें बहुत फसाद और बिगाड़ होता है। तो मलिका ने तय किया, वो सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ तोहफे भेजेगी और देखेगी कि क्या जवाब मिलता है सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से। यानी अगर सुलेमान अलैहिस्सलाम तोहफा एक्सेप्ट कर लिया तो ऐसे ही तोहफे भेजते रहेंगे। इब्ने अब्बास और बहुत सों का कौल है, मलिका सबा ने कहा था कि अगर सुलेमान अलैहिस्सलाम तोहफे कबूल कर लेंगे तो वो एक बादशाह है, तो हर साल हम टैक्स के तौर पर कुछ न कुछ माल वगैरह देंगे ताकि हमसे वो जंग ना करे और अमन में रहे। और अगर उन्होंने हदिया यानी तोहफा कबूल नहीं किया तो वो एक नबी है। यहाँ पर तोहफों के बारे में कुछ बातें जान लें। तोहफा आपसी ताल्लुकात कायम करने के लिए दिए जाते हैं, लेकिन रिश्वत का मकसद काम निकालना होता है। हमें रिश्वत देना और लेना दोनों जायज नहीं। तोहफा और रिश्वत अलग है। तोहफा आपसी ताल्लुकात कायम करने के लिए दिए जाते हैं, लेकिन रिश्वत का मकसद काम निकालना होता है। हदीस में है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, हाथ मिलाने से दिलों के बुख्स निकल जाते हैं। एक दूसरे को हदिया दिया करो, उससे मोहब्बत होगी और दिल की तंगी दूर होगी। सही बुखारी की हदीस है, आयशा रज़िया ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदिया कबूल भी किया करते थे और बदला भी दिया करते थे, यानी रिटर्न गिफ्ट भी देते थे। हमें ये बात नोट करनी चाहिए कि अगर गिफ्ट भी अल्लाह की रजामंदी के लिए नहीं दे रहे हैं, लेकिन रियाकारी या गलत मकसद के लिए दे रहे हैं तो ये सही नहीं है। सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास जब ये तोहफे लेकर मलिका सबा के लोग पहुंचे तो सुलेमान अलैहिस्सलाम को गुस्सा आया और पूछे कि क्या तुम मुझे माल दे रहे हो? अल्लाह ने मुझे इससे बेहतर माल, नबुवत, बादशाहत वगैरह अता किए हैं,
जाओ तुम्हारी कौम की तरफ, हम जरूर निकाल देंगे उनको उनकी बस्ती से जलील कर कर। तो तोहफा देकर सुलेमान अलैहिस्सलाम को गुस्सा आया। सुलेमान अलैहिस्सलाम को अंदेशा हो गया कि अब मलिका आएगी। मलिका सबा अपने लश्कर के साथ निकली, बहुत बड़ा लश्कर था। निकलने से पहले उसने अपने तख्त को 7 कवर्स के अंदर छुपा कर रखने का हुक्म दिया। उसका तख्त बहुत ब्यूटीफुल था, बहुत शानदार था, उसको उसने छुपा कर रखने का हुक्म दिया। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने दरबारियों से पूछा कि कौन जाकर मलिका के तख्त यानी थ्रोन को लाएगा मलिका के यहाँ पहुंचने से पहले। तो जिन्हों में से एक ने कहा कि मैं आपके इस मजलिस को खत्म करने से पहले ले आऊंगा। तो फिर और एक इल्म वाले शख्स ने कहा कि मैं आपके पलक झपकने से पहले तख्त को ले आऊंगा, और वो ले आया। फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि उस तख्त में कुछ चेंजेस कर दो, देखते हैं कि मलिका अपना तख्त पहचानती है कि नहीं। मलिका सबा आई और उसे सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तख्त बताया और पूछा क्या तुम्हारा तख्त भी ऐसा ही है। उसने कहा हाँ वैसा ही लगता है, मुझे पहले ही इत्तला दी गई थी कि मेरा तख्त चोरी हो गया, यानी मुझे कुछ इल्म हो गया था कि ऐसा है, और मैं जान गई कि तुम अल्लाह के नबी हो, क्योंकि गिफ्ट एक्सेप्ट नहीं करे थे और गायबाना तरीके से तख्त को यहाँ लाया गया था। तो वो जान गई कि ये सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलिका को अपना महल बताया। तो जब वो महल में दाखिल हो रही थी, उसने सोचा कि पानी है और अपना गारमेंट थोड़ा उठाकर चलने लगी, लेकिन वो एक ग्लास का फर्श था जो कि क्रिस्टल क्लियर था और पानी जैसा नजर आ रहा था। फिर मलिका सबा ने इस्लाम कबूल कर लिया और कहा मैं इस्लाम लाई सुलेमान अलैहिस्सलाम पर और रब्बुल आलमीन पर। यहाँ हमें एक बात नोट करनी है कि इस्लाम में औरत का लीडर बनना जायज नहीं है। औरत के लिए कोई सीनियर अथॉरिटी, खलीफा या खाजी बनना जायज नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पर एक औरत को पर्शिया का लीडर बनाया गया। तब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, हदीस में है, वो कौम कभी फला नहीं पाएगी जो औरत को हुक्मरान बनाए। अम्बिया इकराम, खुल्फाए राशिदीन तमाम मर्द ही है। अल्लाह की हिकमत है कि औरत को लीडर अपॉइंट करना अलाउड नहीं है। हम कुछ रीजंस लिस्ट आउट कर सकते हैं कि औरत इसको लीडर क्यों नहीं बना सकते, जैसा कि अगर लीडर बनाए तो नामहरम मर्दों के बीच में उसका उठना बैठना होगा, जो कि इस्लाम में जायज नहीं है। फुल टाइम जॉब होगा अगर लीडर हो तो, फैमिली और बाकी जिम्मेदारियां नजरअंदाज हो जाएंगी। सफर या ट्रैवल करने की भी जरूरत पड़ सकती है और नामहरम के साथ औरत ट्रैवल नहीं कर सकती। औरत को एक जगह से दूसरी जगह बार बार जाना पड़ सकता है, प्रेगनेंसी वगैरह में मुश्किल पेश आ सकती है। ये तो कुछ रीजंस हैं जो हम सोच सकते हैं, लेकिन इसके पीछे की हिकमत अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं। हमें अल्लाह का ये हुक्म बिना कोई सवाल किए एक्सेप्ट करना है। सुलेमान अलैहिस्सलाम का बैतुल मक़द्दस दोबारा तामीर करना। जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा है कि याकूब अलैहिस्सलाम ने बैतुल मक़द्दस की बुनियाद रखी, अब बैतुल मक़द्दस को सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक्सपैंड किया और दोबारा तामीर की, और तामीर के बाद उन्होंने 3 दुआएं की। 2 दुआएं कबूल हो गई और उम्मीद है कि तीसरी भी कबूल हो। तो दुआएं ये थी, पहली दुआ थी या अल्लाह मेरा फैसला तेरे फैसले के मुताबिक हो, या अल्लाह मेरा फैसला तेरे फैसले के मुताबिक हो। सेकंड, ऐसी बादशाहत अता कर जो किसी को न मिली हो। ऐसी बादशाहत अता कर जो किसी को न मिली हो। मस्जिद अक्सर, तीसरी दुआ थी, मस्जिद अक्सा में जो नमाज पढ़े उसके तमाम गुनाह माफ हो।
पहली दो दुआएं तो कबूल हो गई। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्मीद है कि तीसरी दुआ भी कबूल होगी। सुलेमान अलैहिस्सलाम का इंशाल्लाह ना कहने की वजह से औलाद का ना होना। सहीहैन की हदीस है, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं आज 70 खवातीन के पास जाऊंगा, हर एक से एक शहसवार पैदा होगा जो अल्लाह की राह में जिहाद करेगा। आपके साथी ने कहा, इंशाल्लाह कहिए। आपने ना कहा, चुनाचे इसमें इनमें से एक खातून के यहाँ बच्चा पैदा हुआ, उसका भी जिस्म आधा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर आप इंशाल्लाह कह देते तो आपकी ख्वाहिश पूरी होती और बच्चे पैदा होकर जवान होते और वो अल्लाह की राह में जिहाद करते। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक दफा जिन पर काबू करना और छोड़ देना। सही बुखारी की हदीस है, हजरत अबू दर्दा से रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, उन्होंने फरमाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाने के लिए खड़े हुए तो हमने आपके नमाज के दौरान में ये फरमाते हुए सुना, मैं तुझसे अल्लाह की पनाह में आता हूँ, मैं तुझ पर अल्लाह की लानत भेजता हूँ, 3 बार फरमाया और आपने अपना हाथ आगे बढ़ाया गोया के किसी चीज को पकड़ना चाहते हैं। जब नमाज से फारिग हुए तो हमने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आज आपको नमाज में वो बात कहते सुना है जो बात कहते पहले कभी नहीं सुना, और हमने आपको हाथ बढ़ाते देखा, इसकी क्या वजह है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह का दुश्मन इबलीस आग का शोला लेकर आया था कि मेरे चेहरे पर फेंक दे, तब मैंने 3 बार कहा, मैं तुझसे अल्लाह की पनाह में आता हूँ, फिर मैंने कहा, मैं तुझ पर अल्लाह की सारी लानत भेजता हूँ, 3 बार कहने पर भी वो पीछे न हटा। मैंने चाहा कि उसे पकड़ लूं, अगर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वो दुआ न की होती तो वो सुबह को बंधा हुआ मिलता, मदीने वाले वालों के बच्चे उससे खेलते। यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनको छोड़ दिया क्योंकि सुलेमान अलैहिस्सलाम जिन के ताबे में जिन थे और वो उनकी बराबरी नहीं करना चाहते। सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात और जिन बेखबर। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नों को तामीर का हुक्म दिया और अपनी लाठी पर टेक लगाए खड़े हुए थे और उनकी वफात हो गई। जिन्नों को पता भी नहीं चला और वो अपना काम करते रहे। काफी अरसा गुजर गया तो दीमक सुलेमान अलैहिस्सलाम की लाठी को खाने लगे, तब लाठी गिर गई और सुलेमान अलैहिस्सलाम की बॉडी भी जमीन पर गिर गई। तब जिन्हों को सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात के बारे में पता चला। तो इससे हमें क्या पता चलता है? इससे हमें ये पता चलता है कि जिन्हों को गैब का इल्म नहीं है। अगर होता तो सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात के बाद भी वो काम नहीं कर रहे होते। कुछ रिवायतों में आता है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के वफात के 4 महीनों बाद जिन्हों को पता चला, और कुछ रिवायतों में आता है कि 1 साल बाद पता चला, मतलब 1 साल बाद दीमक खाई। अल्लाहु आलम क्या सही है। आयतों का तर्जुमा पढ़ती हूँ। सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र काफी आयतों में है। सूरह नमल आयत 16-44, और वारिस हुए सुलेमान अलैहिस्सलाम दाऊद अलैहिस्सलाम के, और उसने कहा, ऐ लोगों, हम सिखाए गए हैं बोलियां परिंदों की और हम दिए गए हर किस्म की चीज
बेशक ये अलबत्ता वो फजल है नुमाया रोशन, यानी दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम दोनों को परिंदों की बोलियां समझ में आती थी। और इकट्ठा किए गए सुलेमान अलैहिस्सलाम के उसके लश्कर जिनों में से और इंसानों में से और परिंदों में से, तो वो पूरे सब जब्त में रखे गए, यहाँ तक कि जब वो आए चींटियों की वादी पर, कहने लगी एक चींटी, ए चिंटियों दाखिल हो जाओ अपने घरों में, ना कुचल डाले तुमको सुलेमान अलैहिस्सलाम और उसके लश्कर, और वो शऊर न रखते हो। तो मुस्कुरा दिया हंसते हुए उसकी बात से और कहा, ए मेरे रब मुझे तौफीक दे कि मैं शुक्र अदा करूं तेरी नेमत का, वो जो इनाम की तूने मुझ पर और ऊपर मेरे वालिदैन के, और ये कि मैं अमल करूं अच्छे और तू राजी राजी हो जाए जिससे, और दाखिल करना मुझको अपनी रहमत के साथ अपने साले बंदों में। और उसने खबर ली परिंदों की, फिर कहा, क्या है मुझको, मैं नहीं देखता हुदहुद को, या है वो गायब होने वालों में से, अलबत्ता मैं जरूर अजाब दूंगा उसको सख्त अजाब, या अलबत्ता मैं जरूर जुबह करूंगा उसको, या अलबत्ता वो जरूर लाए मेरे पास कोई वाजे दलील। तो वो तेहरा ना ज्यादा दे, तो उसने कहा, क्या मैंने इहाता कर लिया साथ उसके जो तूने नहीं इहाता किया, और मैं लाया हूं तेरे पास सबसे खबर यकीनी, यानी यकीनी खबर लाया हूं, कंफर्म न्यूज लाया हूं। बेशक मैंने पाया एक औरत को जो मलिका है उनकी, हुक्मरान है उनकी, और दी गई है हर किस्म की चीज, और उसके लिए अर्श अजीम है, बहुत बड़ा तख्त है। पाया मैंने उसको और उसकी कौम को कि वो सजदा करते हैं सूरज को अल्लाह के सिवा, और खूबसूरत बना दिया उनके लिए शैतान ने उनके आमाल को, फिर उसने रोक दिया उन्हें उस रास्ते से, बस वो हिदायत पर नहीं आते। क्यों नहीं वो सजदा करते अल्लाह के लिए वो जात जो निकालता है छुपी चीज को आसमानों से और जमीन में से, और वो जानता है जो तुम छुपाते हो और जो तुम ऐलान करते हो जाहिर करते हो। अल्लाह ताला के सिवा कोई बरहक नहीं जो रब है अर्श अजीम का। कहा, अनकरीब हम जरूर देखेंगे क्या तूने सच कहा या तू झूठों में से है। ले जा ये मेरा खत, फिर डाल दो उसको उनकी तरफ, फिर हट जाओ उनसे, फिर देखो क्या कुछ वो लौटते हैं जवाब देते हैं। बल्कि बोली, ए अहले दरबार, बेशक डाला गया मेरी तरफ एक खत मुअज्जज अहम, बेशक वो सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से है, और बेशक अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान बार बार रहम करने वाला है। कि ना सरकशी करो मुझ पर और आ जाओ मेरे पास फरमा बरदार होकर। कहने लगी, ए सरदाराने कौम मुझे मशवरा दो, जवाब दो मेरे मामले में, नहीं हूँ मैं कतई फैसला करने वाली इस काम में यहाँ तक कि तुम हाजिर हो मेरे पास। उन्होंने कहा, हम कुव्वत वाले हैं, सख्त जोर वाले हैं, और मामला तेरी तरफ है, तेरे हाथ है, तो देख लो क्या कुछ तुम हुक्म देती हो। वो कहने लगे, बेशक बादशाह जब दाखिल होते हैं किसी बस्ती में, फसाद करते हैं उसमें और कर देते हैं मुअज्जज लोगों को इसके रहने वालों को जलील, और इसी तरह वो किया करते हैं, और बेशक मैं भेजने वाली हूँ उनकी तरफ एक हदिया, फिर देखती हूँ किस चीज के साथ लौटते हैं भेजे हुए। तो जब वो आए सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास, कहा, क्या तुम मदद देते हो मुझको माल के साथ, और जो अता किया मुझको अल्लाह ने बेहतर है उससे जो उसने अता किया तुमको, बल्कि तुम अपने हदीये के साथ तुम खुश होते हो। पलटो उनकी तरफ, जाओ उनकी तरफ, वरना अलबत्ता तुम जरूर हम जरूर लाएंगे उनके पास कुछ लश्कर, नहीं ताकत नहीं मुकाबला उनके लिए उनसे नियमत के लिए नहीं मुकाबला उनसे निपटने के लिए, और अलबत्ता हम जरूर निकाल देंगे उनको उनकी अपनी बस्ती से जिल्लत के साथ, और वो छोटे होकर रहेंगे। कहा, अहले दरबार, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, ए अहले दरबार, कौन सा तुम में से लाता है मेरे पास उसका तख्त इससे पहले कि वो आ जाए मेरे पास ताबे होकर।
कहा एक देव ने जिनों में से, मैं लाऊंगा तेरे पास उसको इससे पहले कि तू खड़ा हो अपनी जगह से, और बेशक मैं उस पर अलबत्ता कुव्वत वाला हूँ, अमानतदार हूँ। कहा उस शख्स ने जिसने जिसके पास इल्म था किताब में, मैं लाऊंगा तेरे पास उसको इससे पहले कि तेरी तरफ तेरी निगाह छपके। फिर जब उसने देखा उसको रखा हुआ था अपने पास, कहा ये मेरे रब का फजल है ताकि वो आजमाए मुझको क्या मैं शुक्र करता हूँ या नाशुक्री करता हूँ। और जिसने मेरे रब की और जिसने शुक्र किया तो यकीनन शुक्र अदा करेगा अपनी जात के लिए, और जिसने कुफ्र किया तो यकीनन मेरा रब बेनियाज है, इज्जत वाला है। कहा सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, बदल डालो उसके लिए उसका तख्त, हम देखते हैं कि क्या वो हिदायत पाती है क्या या होती है उन लोगों में से जो हिदायत नहीं पाते। तो जब वो आ गई, कहा गया कि इसी तरह है तेरा तख्त, क्या इसी तरह है तेरा तख्त। बोली गोया कि वो वही है और हम दिए गए इल्म इससे पहले ही, और हम इताअत गुजार हैं। और रोका था उसको जिनकी थी वो इबादत करती अल्लाह के सिवा, बेशक थी वो काफिर कौम में से। कहा गया उससे दाखिल हो जाओ महल में। तो जब उसने उसको समझा उसको हौज और खोल लिए अपनी पिंडलियों से, फरमाया बेशक वो महल है चिकना शीशे से बना हुआ। कहने लगी ए मेरे रब, बेशक मैंने जुल्म किया अपनी जान पर, और मैं इस्लाम ले आई सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। सूरह साद आयत 30-40 में आता है। और अता किया हमने दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए सुलेमान अलैहिस्सलाम को, कितना अच्छा बंदा था वो, बेशक वो बहुत रुजू करने वाला था। जब पेश किए गए उस पर शाम के वक्त असील घोड़े उम्दा, तो उसने कहा बेशक मैंने तरजीह दी माल की मोहब्बत को अपने रब की याद की वजह से, यहाँ तक कि सूरज छुप गया पर्दे ने। फिर लाओ मुझको और फिर लाओ उनको मुझ पर, तो शुरू की तो लगे हाथ फेरने पिंडलियों पर और गर्दनों पर। अलबत्ता तहकीक आजमाया हमने सुलेमान अलैहिस्सलाम को, और डाल दिया हमने उसकी कुर्सी पर एक जिस्म। फिर उसने रुजू कर लिया, फिर बोला ए मेरे रब बख्श दे मुझको मेरे लिए, और मेरे अता कर मुझको ऐसी बादशाहत ना हासिल हो किसी एक को मेरे बाद, बेशक तू तू ही देता है बहुत बख्शने वाला है। तो मसखर किया हमने उसके लिए हवा को जो चलती है उसके हुक्म से नरमी से, जहां वो पहुंचाना चाहते थे पहुंचना चाहते थे, और शयातीन को हर तरह के और गोताकार को होता होर को यानी डाइवर्स को, और कुछ दूसरे जकड़े हुए बेरियों में। ये हमारी बख्शिश थी, बस एहसान कर या रोक ले बगैर हिसाब के, और बेशक उसके लिए हमारे पास अलबत्ता कुर्ब खास है और बेहतरीन ठिकाना है। सूरह अंबिया आयत 78-82 में आता है। और दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम जब वो दोनों फैसला कर रहे थे खेत के मामले में, जब रात को चल लिया था, जब मुंतशिर हो गई थी उसमें एक कौम की बकरियां, और थे हम उनके फैसले को देखने वाले। बस समझा दिया हमने उसको वो फैसला सुलेमान अलैहिस्सलाम को, और सबको दी हमने हिकमत दानाई और इल्म। और मुसखर किए हमने दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए के साथ पहाड़ जो तस्बीह करते थे, और परिंदे, और थे हम ही करने वाले। और सिखाया हमने उसको बनाना कारीगरी अमल तुम्हारे लिए ताकि बचाए तुमको तुम्हारे खौफ से, तो क्या तुम शुक्रगुजार हो। और सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए हवाओं को मुसखर किया, शिद्दत से चलने वाली है जो चलती थी उसके हुक्म से उस जमीन की तरफ वो जो बरकत थी दी थी हमने उसमें, और हम हर चीज को जानने वाले थे। और शैतानों में से जो कोते लगाते और थे उसके लिए, और अमल करते थे कुछ अमल उसके अलावा, और थे हम ही उनके लिए हिफाजत करने वाले। सूरह सबा आयत 12-14 में आता है। और सुलेमान अलैहिस्सलाम के वास्ते हवा को यानी मुसक्कर किया उसका चलना सुबह के वक्त एक महीने की राह तक, और शाम के वक्त उसका चलना एक महीने तक।
और बना दिया हमने पिघले हुए तांबे का चश्मा और जिनों को का जो काम करते थे उसके आगे उसके रब के इज्जत के साथ और जो सरताबी थे उनमें से हमारे हुक्म में से हम चखाते थे उसको भड़कती हुई आग का के अजाब से, यानी जो मुकर जाते थे उनको सख्त अजाब होता था। वो बनाते थे उसके लिए जो वो चाहता था बुलंद इमारतों में से, किलों में से, और तस्वीरें और लगान हौस की तरह, और देखें घड़ी हुई जमी हुई। अमल करो ऐ आले दाऊद शुक्र के तरीके पर, और कितने कम मेरे बंदों में से शुक्र गुजार हैं। फिर जब मुकरर किया हमने उस पर मौत को, नहीं खबरदार किया उनको उसकी मौत पर, मगर जमीन के कीड़े ने खा रहा था उसके असा को। फिर जब गिर पड़ा जान लिया जिन्होंने के होते वो इल्म रखते गैब का, ना वो रहते अजाब में रुस्वा कुन, यानी अगर वो गैब का इल्म रखते तो काम में मशगूल ना होते। हेलो जी, अल्हम्दुलिल्लाह। हम ज़करिया अलैहिस्सलाम और यहया अलैहिस्सलाम का किस्सा लेते हैं। ज़करिया अलैहिस्सलाम के किस्से से पहले हम हजरत मरियम के बारे में जान लें, जो ज़करिया अलैहिस्सलाम की कफालत में पली बड़ी। इमरान एक नेक आदमी थे, दाऊद अलैहिस्सलाम के डिसेंडेंट थे, जिनकी बीवी ने अपनी प्रेगनेंसी के वक्त मन्नत मांगी थी कि उनकी जो औलाद होगी वो उसे अल्लाह के लिए वक्फ करेंगे, यानी अल्लाह के काम में लगाएंगे। लेकिन उन्हें बेटी पैदा हुई तो परेशान हो गई कि बेटी से दीन का काम कैसे लें। लेकिन अल्लाह ताला की इसमें भी हिकमत थी कि जो काम लड़की से ले सकते हैं, यानी ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का, तो वो लड़के से नहीं ले सकते। तो इमरान की बीवी जो जिसे लड़की पैदा हुई, उन्होंने अपनी बेटी का नाम मरियम रखा और अल्लाह के हिफ्ज़ो अमान में रखा। इमरान का इंतकाल हो गया तो हजरत मरियम की कफालत का मसला पेश आया। कुर्रा यानी चिट्स डाले गए, अलग ये कुर्रा डाला गया और ज़करिया अलैहिस्सलाम हजरत मरियम के कफील बने, यानी गार्डियन बने। ज़करिया अलैहिस्सलाम हजरत मरियम के खालू थे, मटरनल आंट हस्बैंड, यानी खाला के हस्बैंड। ज़करिया अलैहिस्सलाम पेशे से कारपेंटर थे। सही मुस्लिम की हदीस है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम बदई थे, यानी कारपेंटर थे। अब ज़करिया अलैहिस्सलाम की किफालत में हजरत मरियम थी। हजरत मरियम अपने हुजरे में इबादत के लिए अलग रहती थी। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने हजरत मरियम के हुजरे में बेमौसम फल और रिस्क देखा तो पूछा कि ये सब कहाँ से आए। तो हजरत मरियम ने कहा कि ये अल्लाह के पास से है, अल्लाह ताला रिस्क देता है जिसको चाहता है। तभी ज़करिया अलैहिस्सलाम को भी औलाद की ख्वाहिश हुई जो उनके दीन के काम में मदद करे, और उन्होंने दुआ की। ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ, रब्बी ला तज़रनी फ़र्दा व अंत खैरुल वारिसीन।
ऐ मेरे रब, मुझे अकेला ना छोड़, और बेहतरीन वारिस तो तू ही है। जिसे भी औलाद के लिए दुआ करनी हो ये दुआ के जरिए कर सकते हैं। जिसे औलाद है वो भी ये दुआ पढ़ सकते हैं, क्योंकि हमें नहीं पता कि हमारी कौन सी औलाद हमारे वारिस होगी, हमारे लिए सदकाए जारिया का सबब बनेगी। अक्सर ऐसा होता है कि औलाद तो होती है लेकिन फिर भी हम अकेले हो जाते हैं। औलाद का काम काम के सिलसिले में दूर जाना जाकर बसना हो जाता है, या फिर औलाद का दीन से दूर हो जाना हो जाता है। हमें औलाद सिर्फ हमारे खानदान बढ़ाने के लिए नहीं मांगनी चाहिए, बल्कि दीन का काम आगे बढ़ाने और दीन को मुकम्मल तौर से अपनाने और अमल करने के लिए मांगनी चाहिए। तो हम ये दुआ पढ़ सकते हैं कि ऐ अल्लाह, हमें अकेला न छोड़, बेहतरीन वारिस तो तू ही है। ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हुई। अल्लाह ने कहा कि हम तुझे एक बेटे की खुशखबरी देते हैं जिसका नाम यहया होगा। अल्लाह ने यहया नाम रखा, वैसा नाम किसी और का न था। तो ज़करिया अलैहिस्सलाम को ताज्जुब हुआ कि मैं इतना बूढ़ा हूँ, मेरी बीवी बांझ है, मेरा बेटा कैसे हो सकता है। दुआ तो उन्होंने कर दी थी लेकिन उनको फिर भी डाउट हो रहा था कि इस हालत में कैसे उनको होगा बेटा। तो अल्लाह ने जवाब दिया कि तुम्हें भी तो मैंने ही पैदा किया जब तुम कुछ भी न थे, यानी अल्लाह के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है। तो ज़करिया अलैहिस्सलाम ने रब से निशानी मांगी कि मुझे कैसे पता चलेगा, यानी प्रेगनेंसी वगैरह के बारे में। तो अल्लाह ने कहा कि निशानी ये होगी कि 3 दिन तक तू किसी से बात न कर सकेगा, मगर सिर्फ इशारे से बात करेगा, और उस वक्त भी जिक्र करते रहना। देखिए, इस हाल में भी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तस्बीह करो, जिक्र करो। हमें भी हमेशा अल्लाह के जिक्र में रहना चाहिए, सुबह शाम। अल्लाह ताला हमें सुबह शाम जिक्र करने वाला बनाए, आमीन। अब यहया अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई और यहया अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। यहया अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इल्म और हिकमत से नवाजा। वो दूसरे बच्चों की तरह खेलकूद में मशगूल नहीं रहते थे, बचपन में ही उन्हें हिकमत से नवाजा गया। वो बहुत नरम दिल थे, पाकीजा थे, मुत्तकी परहेजगार थे। यहया अलैहिस्सलाम वालिदैन के साथ नेक सुलूक करने वाले थे, हमेशा नेक सुलूक करते थे और वालिदैन की फरमा बरदारी करते थे। यहया अलैहिस्सलाम पर सलाम, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि और सलाम उस पर जिस दिन वो पैदा हुआ और जिस दिन वो फौत होगा और जिस दिन वो उठाया जाएगा जिंदा। तो अल्लाह ताला खुद सलामती फरमा रहे हैं यहया अलैहिस्सलाम पर। यहया अलैहिस्सलाम के कत्ल के बारे में कुछ रिवायत मिलते हैं हमें। यहया अलैहिस्सलाम का कत्ल यहूदियों ने किया था। यहया अलैहिस्सलाम की शहादत के बारे में उलमा इकराम का कहना है, एक वाकया हमें ज्यादातर रिवायतों में मिलता है, उस जमाने का दमस्कस का बादशाह था, एक ऐसी औरत से निकाह करना चाहता था जो कि जिससे निकाह करना उसके लिए जायज नहीं था, यानी वो रिलेटेड थी, शरीयत तौर से उससे निकाह नहीं कर सकता था। तो यहया अलैहिस्सलाम ने उसे ऐसा करने से मना किया, उस औरत से निकाह करने से मना किया। तो औरत नाराज हुई और उसने यहया अलैहिस्सलाम को शहीद करने की फरमाइश की। तो बादशाह ने एक आदमी को भेजा जो यहया अलैहिस्सलाम को शहीद करके यहया अलैहिस्सलाम का सर और खून एक थाल में डालकर ले आया और उस औरत के सामने पेश किया। कहा जाता है कि वो औरत फौरन हलाक हो गई, फौरन मर गई। और भी कई वाक्य हमें रिवायतों में मिलते हैं यहया अलैहिस्सलाम की शहादत के बारे में, लेकिन ये ज्यादातर रिवायतों में मिलता है। कहा जाता है कि 70 नबियों का कत्ल बैतुल मक़दस में हुआ था, यानी यहूदी नबियों का कत्ल करते थे, तो 70 नबियों का कत्ल बैतुल मक़दस में हुआ था और यहया अलैहिस्सलाम उनमें से एक थे जिनका बैतुल मक़दस में कत्ल हुआ था।
जकरिया अलैहिस्सलाम और याहिया अलैहिस्सलाम का जिक्र इन आयतों में है। तर्जुमा पढ़ती हूँ, सूरह आले इमरान आयत 33-41। बेशक अल्लाह ने चुन लिया आदम अलैहिस्सलाम को, नूह अलैहिस्सलाम को और आले इब्राहिम अलैहिस्सलाम को और आले इमरान को जहान वालों पर। औलाद है बास उनकी बास में से, और अल्लाह सुनने वाला है जानने वाला है। जब कहने लगी बीवी इमरान की, ए मेरे रब, बेशक मैंने नजर की किया है तेरे लिए जो मेरे पेट में है आजाद किया हुआ, तो कबूल कर ले मुझसे, बेशक तू ही सुनने वाला है जानने वाला है। फिर जब उसने जन्म दिया उसको मरियम को, कहने लगी ए मेरे रब, बेशक मैंने उसको लड़की को और जन्म दिया है उस लड़की को, और अल्लाह ज्यादा जानता है जो कुछ उसमें उसने जन्म दिया, और नहीं है लड़का मानिन लड़की के, और बेशक मैंने नाम रखा है उसका मरियम, और बेशक मैं पनाह में देती हूँ उसको साथ तेरे और उसकी औलाद को शैतान मर्दूद से। तो कबूल कर लिया उसको उसके रब ने सात अच्छी कबूलियत के, और परवरिश की उसकी अच्छी परवरिश, और कफालत की उसकी। जकरिया अलैहिस्सलाम ने जब भी जकरिया अलैहिस्सलाम दाखिल हुए उस पर, वो मेहराब में उसके पास रिस्क पाया। वो कहते ए मरियम कहाँ से आया ये तेरे लिए, वो कहती वो अल्लाह के पास से आया, बेशक अल्लाह ताला देता है रिस्क जिसको वो चाहता है बगैर हिसाब के। उसी जगह पुकारा जकरिया अलैहिस्सलाम ने अपने रब को, कहा ए मेरे रब, अता कर मुझे मुझको अपने पास से औलाद पाकीजा, बेशक तू सुनने वाला है दुआ को। बस फरिश्तों ने पुकारा उसको, और वो खड़े थे नमाज पढ़ रहे थे मेहराब में। बेशक अल्लाह ताला बशारत देता है तुझको यहया की, जो तस्दीक करने वाला है साथ एक कलमे के अल्लाह की तरफ से, और सरदार और पाकबाज और नबी नेक लोगों में से। उसने कहा यानी ज़करिया अलैहिस्सलाम ने कहा ए मेरे रब, कैसे हो सकता है मेरे लिए कोई लड़का, हालांकि तहकीक पहुंचा मुझको बुढ़ापा, और कहा मेरी बीवी बांझ है। इसी तरह अल्लाह ताला करता है जो वो चाहता है। कहा ए मेरे रब, बना मेरे लिए कोई निशानी। कहा तेरी निशानी ये कि ना तू कलाम करेगा लोगों से 3 दिन मगर इशारे से, और तुम याद करो अपने रब को बहुत ज्यादा, और तस्बीह करो शाम के वक्त और सुबह के वक्त। सूरह मरियम आयत 1-15 में आता है। काफ हा यासीन, काफ हा या आयन सौद। जिक्र है तेरे रब की रहमत का जो इसके बंदे जकरिया अलैहिस्सलाम पर थी। जब उसने पुकारा अपने रब को, पुकारना छुपके छुपके, कहा ए मेरे रब, बेशक मैं कमजोर हो गई हड्डियां मेरी, और बड़क उठा सर बुढ़ापे से, और नहीं हूं मैं साथ तेरी दुआ के। ए मेरे रब, ना मुराद, यानी मैं तेरी दुआ से ना मुराद नहीं हूं, और बेशक मैं डरता हूँ खराबतदारों को से, और मेरी बीवी है बांझ। बस अता कर मुझको अपने पास से एक वारिस, जो वारिस हो मेरा और वारिस हो आले याकूब में से, और ए मेरे रब, बना दे उसको पसंदीदा। ए जकरिया, बेशक हम खुशखबरी देते हैं तुझको एक बेटे की, उसका नाम यहया है, नहीं हमने बनाया उसके लिए उससे पहले हम नाम। कहा ए मेरे रब, क्यों कर, कहां से हो सकता है मेरे लिए बेटा, जबकि मेरी बीवी बांझ है, और तहकीक में पहुंचा हुआ हूँ बुढ़ापे में हद से बाहर। फरमाया इसी तरह कहा तेरे रब ने, वो मुझ पर बहुत आसान है, और तहकीक मैंने पैदा किया था तुझको इससे पहले, और ना था तू कुछ भी। कहा ए मेरे रब, बना मेरे लिए कोई निशानी। फरमाया निशानी तेरी कि तू ना कलाम करेगा लोगों से 3 रात मुसलसल। तो निकला अपने कौम पर मेहराब से, तो इशारा किया उनकी तरफ कि तस्बीह करो सुबह और शाम। ए यहया, ले लो किताब मजबूती के साथ, और दी थी हमने उसको निस्बत बचपन ने ही, और नरम दिली अपने पास से, और पाकीजगी, और वो परहेजगार था, और नेकोकार अपने वालिदैन के साथ, और ना था मुतकब्बिर ना फरमान। और सलाम उस पर जिस दिन वो पैदा हुआ, और जिस दिन वो फौत होगा, और जिस दिन वो उठाया जाएगा जिंदा।
सूरह नाम आयत 85 में आता है, और जकरिया अलैहि सलाम और यहीया अलैहि सलाम और ईसा अलैहि सलाम और इलियास अलैहि सलाम सब नेक बंदों में से थे। सूरह मरियम में यहीया अलैहि सलाम का जिक्र आता है, ऐ जकरिया बेशक हम खुशखबरी देते हैं तुझको एक बेटे की, उसका नाम यहीया है, नहीं हमने बनाया उसके लिए उससे पहले हम नाम। फरमाया उसी तरह कहा तेरे रब ने, वो मुझ पर बहुत आसान है, तहकीक मैंने पैदा किया था तुझको इससे पहले और ना था तू कुछ भी। ए यहीया ले लो किताब को मजबूती के साथ, और दी हमने उसको नबुवत बचपन में ही, और नेकोकार अपने वालिदैन के साथ, और ना था मुतकब्बिर नाफरमान। और सलाम उस पर जिस दिन वो पैदा हुआ, और जिस दिन वो फौत होगा, और जिस दिन वो उठाया जाएगा जिंदा। सूरह आले इमरान आयत 39 में आता है, पस पुकारा उसको फरिश्तों ने और वो मेहराब में खड़े नमाज पढ़ रहे थे, बेशक अल्लाह ताला बशारत देता है तुझको यहया की जो तस्दीक करने वाला है अल्लाह की तरफ से साथ एक कलमे के, और सरदार और पाक बाज और नबी होगा नेक लोगों में से। सूरह अंबिया आयत 90 में आता है, और हमने उसकी दुआ कबूल कर ली, और हमने अता किया उसको यहया, और दुरुस्त कर दी हमने उसके लिए उसकी बीवी, बेशक वो जल्दी जल्दी करते नेकियों में, और वो पुकारते थे हमको रहबत से और खौफ से, और वो हमारे लिए ही खुशु करने वाले थे। हम पर यहया अलैहिस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम और यहया अलैहिस्सलाम का किस्सा खत्म होता है। ज़करिया अलैहिस्सलाम की नाम है, जेरूसलम बेतलहम में थे वो, और ये यहया अलैहिस्सलाम की नाम है, वो पैदा तो यहाँ हुए लेकिन दमिश्क तक गए। हम आज का सेशन यहाँ पर एंड करते हैं। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إدريس نوح صالح إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب يوسف أيوب شعيب موسى هارون ذو الكفل داود سليمان إلياس اليسع يونس زكريا يحيى عيسى والآخر الخاتم الأنبياء محمد المصطفى الصلاة على النبي والسلام على الرسول والأنبياء المرسلين كلهم مكرمون Blessings be upon Nabi Peace be upon the messenger And the prophets who were sent All of them were honored